डॉक्टर, क्या एलर्जिक राइनाइटिस का सही इलाज मुमकिन है? क्या ये प्रॉब्लम पूरी तरह ठीक हो सकती है? अगर आप एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट हैं, यानी कि आपके नाक से रोज पानी बहता है, तो ये कुछ नुस्खे आप आजमा सकते हैं जिससे आपको फर्क हो जाए। घर में जितने भी कारपेट और कर्टन हैं, उनको रेगुलरली साफ कीजिए, वैक्यूम कीजिए। घर पे जितना भी फर्नीचर है, कुर्सी, टेबल, उनको रेगुलर डस्टिंग कीजिए एक गीले कपड़े से। अपने बेड कवर, बेडशीट, पिलो कवर को रेगुलरली धोए और चेंज करते रहे ताकि आपको एलर्जी के सिम्टम्स थोड़े कम हो जाए।